आज हम बदलने जा रहे हैं डिस्प्ले कनेक्टर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा टूट गया है कनेक्टर यहाँ से, तो हम इस पूरे कनेक्टर को चेंज कर देंगे। चेंज करते समय हमें एक ध्यान रखना है कि हमें फ्लक्स का यूज़ करना है, बिना फ्लक्स के कनेक्टर जल भी सकता है। डिस्प्ले कनेक्टर लग चुका है, वही सेफली तरीके से। अब इसकी सफाई करनी, क्लीनिंग हमारी बहुत ज़रूरी होती है। तो आप देख सकते हैं हमारा कनेक्टर लग चुका है। तो ये रहा हमारा पुराना कनेक्टर और ये रहा हमारा नया कनेक्टर जो हमारा लग चुका है।